आज सुनील जी इलाहाबाद से आए हैं, उनका बिल्ड बना है 1,35,000 रुपीज़ में, जिसमें जो है सर को 14700K दिया गया है प्रोसेसर, साथ में जो है 32 GB रैम, 1 TB NVMe और इसकी तरफ से है Gen 4, 16 GB VRAM वाला ग्राफिक कार्ड है क्योंकि इनका प्रोडक्टिविटी वाला काम है सारा, और B760 स्टील एजेंट ASRock का मदरबोर्ड है जिसमें 3 NVMe स्लॉट्स रहते हैं, 240 mm का लिक्विड कूलर है कूलर मास्टर की तरफ से, 750 वाट की पावर सप्लाई है एंड अ वेरी गुड हाई एयर फ्लो 6 फैंस के साथ जो कैबिनेट आता है MSI की तरफ से वो है। साथ में इनका जो 1 kVA का UPS भी है माइक्रोटेक का, और कंप्लीट पूरा UPS के साथ 1,35,000 में सर को दिया गया है। एंड सर को एक गिफ्ट भी दिया गया है, दैट इज KM1650 RGB कीबोर्ड माउस कॉम्बो। आप भी आइए अपना बिल्ड यहाँ से बनवा के लेके जाइए एट यूनिवर्सल टेक हब।